चलिए देखिए, अब जो ट्रेगस है ये हमारा एंटी ट्रेगस था, जो ट्रेगस है वो इस साइड आया। अब इसमें ये ध्यान देना है कि देखो एक ये इस तरह से ऑलमोस्ट ट्रायंगल शेप बनी हुई है, लेकिन हमें क्या करना है, इसके अपोजिट ट्रायंगल ड्रॉ करना है। यहाँ सीधी लाइन खींचेंगे और अपोजिट साइड ट्रायंगल बनाएंगे। ये कहाँ तक जाएगा, जहाँ ये कार्टिलेज खत्म हो रहा है, गाल पे नहीं बनाना। ये ऊपर वाला पॉइंट क्या था, अपेक्स ऑफ ट्रेगस, और नीचे वाला पॉइंट क्या था, एड्रेनल ग्लैंड। उससे एक डॉट नीचे क्या था, निकोटिन पॉइंट, और यहाँ पे एक्सटर्नल नोज। इसका सेंटर, इसका सेंटर, ये जो थर्स्ट पॉइंट है इससे स्लाइटली अबोव रिड्यूसिंग हार्ट रेट, और इससे भी ऊपर, ठीक है। अब देखो किसी को साइनस हो जाए तो साइनस की प्रॉब्लम होगी, हम क्या करेंगे, एक्सटर्नल नोज और इंटरनल नोज दोनों पॉइंट लगाएंगे। इसी तरह छींकों की प्रॉब्लम हो, ब्लॉक नोज हो, बहुत से बच्चे हैं रात को सोते हैं तो मुंह खुला रहता है, नाक बंद होता है, खराटे मारते हैं जो लोग, ठीक है, तो आपने ये 2 पॉइंट ले लिए। इसके बाद आते हैं, जैसे मान लो डिप्रेसिव फीलिंग रहती है किसी को, डिप्रेशन रहता है, तो डिप्रेशन में एड्रिनल ग्लैंड जो स्टेरॉयड का सिक्रीशन हमारे शरीर में बढ़ाता है, हमारी विल पावर को स्ट्रॉन्ग करता है, दोबारा मतलब होता है ना लाइफ में जो स्ट्रगल है उसे जीने की इच्छा को फिर बना देता है। इसके बाद निकोटिन पॉइंट जो है, जिन लोगों को भी स्मोकिंग एडिक्शन है उसमें आप यूज़ करते हैं। बहुत से लोग आपको मिलेंगे जिनको एक उम्र के बाद सुनाई देने में दिक्कत आती है, तो आपको पता है कि यहाँ इंटरनल ईयर आता है और यहाँ एक्सटर्नल ईयर आता है, आपको ये दोनों पॉइंट लेने हैं। क्लियर है? इसके बाद ये आता है रिड्यूसिंग हार्ट रेट। बहुत से लोग हैं आज की डेट में जिनको पैनिक अटैक्स आते हैं, धड़कन बढ़ जाती है, ट्रैकीकार्डिया की प्रॉब्लम रहती है, फिर घबराहट होनी शुरू हो जाती है, तो उसमें ध्यान रखना है एंजाइटी पॉइंट भी लेना है, न्यूरोस्थेनिया पॉइंट भी लेना है, साथ में रिड्यूसिंग हार्ट रेट पॉइंट लेना है। तो जो रात को बड़े ही लोग रात को धड़कन बढ़ जाती है, क्यों? क्योंकि सोचते हैं पूरे दिन की चिंताओं को रात में हम लोग। बट अगर आप पहले देखें तो हम लोग के बड़े बुजुर्ग थे, वो क्या करते थे, रात के टाइम पे पाठ करते थे, सोने से पहले ईश्वर को अरदास करते थे और सिमरन करते करते सोते थे कि हम जब अगर ऐसा अच्छा काम करते हुए सोएंगे तो पूरी रात उसी में काउंट होगी। आज की डेट में आप चिंता करते करते सोते हो तो चिंता में पूरी रात काउंट होती है, और रातों रात सबकॉन्शियस माइंड में जब चिंता का लेवल बढ़ जाता है तो धड़कन बढ़े में आपकी नींद खुल जाती है। क्लियर है? तो ये जो जितने पॉइंट हैं, एक साइनस वगैरह, नोज की प्रॉब्लम, अच्छा हंगर थर्स्ट, आज की डेट में बहुत सारे लोग जिनको वेट लॉस करना है और भूख पे कंट्रोल ही नहीं है। इवन आपको बहुत डायबिटिक पेशेंट मिलेंगे, शुगर लेवल कंट्रोल क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि खाने की क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है। इन एवरी 2 आवर दे ईट लॉट ऑफ थिंग्स, मतलब 2-2 घंटे में खाओ तो छोटे मील लो ना, बड़े बड़े मील लेंगे तो शुगर लेवल पे। तो इस तरह से ये सारे पॉइंट आप फटाफट मार्क करके देखिए कि बाकी उन्हें कहाँ नीचे नहीं पहले ही इस साइड आओ, नहीं आप तो यहीं बैठो। हमें सबसे पहली चीज मैंने बताई कि इसमें जो ट्रायंगल बना हुआ वो ऐसे बना हुआ है, हमें क्या करना है, इसके अपोजिट ट्रायंगल की यहाँ लाइन खींचेंगे ऐसे, क्योंकि हमें तो ये कार्टिलेज को यूज करना है। यहाँ पे क्या आएगा, एपेक्स, यहाँ गला सूखता है, यानी गला ऊपर है, हंगर पॉइंट, और ये एक्सटर्नल नोज और इंटर पॉइंट के बीच में। फिर ये जो थर्ड पॉइंट है इससे ऊपर गए रिड्यूसिंग हार्ट रेट, और ऊपर गए तो एक्सटर्नल ईयर, नोज वाला तो नोज के साथ ले आएगा, ठीक है। और आपको मालूम है कि यहाँ पे न्यूरोस्थेनिया आई और इंटरनल ईयर और एक्सटर्नल ईयर मिलकर, जैसे कईयों को टिनाइटस की प्रॉब्लम हो जाती है, कान में वाली हार्ड ऑफ हियरिंग एज के साथ हो जाती है, तो इन दोनों केसेस में ये 2 पॉइंट ठीक है। फटाफट बनाइए दूसरे कान पे, सबको चेक करें। बनाया हमने, ठीक है।
हाँ जी, इसमें बताइए एफेक्ट्स ऑफ ट्रिगर्स कौन सा है? अपेक्स ऑफ ट्रिगर यहाँ पर, वेरी गुड। और एड्रेनल, एड्रेनल यहाँ पर, निकोटिन, निकोटिन यहाँ पर, एक्सटर्नल नोज, एक्सटर्नल, वो एक्सटर्नल ही है, सॉरी यहाँ पर, इंटरनल नोज। देखिए एक्सटर्नल नोज जहाँ ये एक्सटर्नल पॉइंट है ना यहाँ पे, इंटरनल नोज उससे अंदर, नीचे वाला अंदर ऊपर वाला अंदर। ये जो निकोटिन आपको थोड़ा टेढ़ा कर दिया है, ये एग्जैक्टली एक्सटर्नल के नीचे आएगा, एग्जैक्ट उसके नीचे आएगा। लगाया आपने? दिखाइए। अब इसमें देखिए एक चीज, हमें क्या करना है, लाइन यहाँ इसके पास आएगी और ये आखिरी कार्टिलेज यहाँ तक आ रहा है, तो ये हमारा ट्रायंगल यहाँ है। एक्सटर्नल नोज का, इंटरनल नोज, अंदर, वेरी गुड, एड्रेनल, वेरी गुड, एक्सटर्नल ईयर। आपकी बारी। हाँ आप बैठिए। वो सब ये वाला अब देखिए हो गया, आप स्टार्ट करो। एक मिनट, ये ट्रायंगल बहुत ऊपर ऊपर जाता है, आगे इधर देख रहे हैं, आगे उधर देख रहे हैं। ये निकोटिन इनटू द नोज जी, इधर एक्सटर्नल नोज, ठीक है, ये वाला एपेक्स, ठीक है, ये रिड्यूस हार्ट बीट, हाँ ये थर्ड आई, क्या थर्स्ट थर्स्ट पॉइंट उसके सेंटर में आ जाए।